तो हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा डेली साइफ़र कोड आ चुका है। तो आए हम उसे क्लेम करते हैं कि उसको कैसे क्लेम करना है, आज के क्या डिजिट्स हैं। तो हम जैसे इसको ओपन करेंगे डेली साइफ़र पे क्लिक करके, तो हमें फ़र्स्ट जो वर्ड है हमारा शॉर्ट टैप, लॉन्ग टैप, शॉर्ट टैप एंड शॉर्ट टैप, फिर शॉर्ट टैप, फिर लॉन्ग टैप, शॉर्ट टैप, शॉर्ट टैप एंड फिर लॉन्ग टैप, शॉर्ट टैप, फिर शॉर्ट टैप एंड शॉर्ट टैप, लॉन्ग टैप, शॉर्ट टैप। तो जी दोस्तों, आज का हमारा जो हमारी प्राइस थी कॉइन्स की 1 मिलियन, वो हमने क्लेम कर ली है। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें एंड कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।